पता है हमें यॉर्निंग क्यों आती है? तो इसलिए आती है जब हमारा दिमाग सुस्त हो जाता है और हम बोर हो रहे होते हैं। इसलिए जब हम यॉर्न करते हैं तो हमारे लंग्स के अंदर बहुत सारा ऑक्सीजन मिल जाता है, जिससे हमारा दिमाग एक्टिव हो जाता है। और आपको एक सीक्रेट बताऊं, यॉर्निंग कंटेजियस होती है। अगर हम किसी को यॉर्न करते हुए देखें तो हमें भी यॉर्निंग आ जाएगी। देखा आपने? अगर आपको भी वीडियो देखते देखते यॉर्निंग आई है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कर